ये इस तरफ कर दो, पलट देंगे। पूरे 3 प्लस गड्ढा। ये जो कंटेंट अभी आपने देखा, ये टॉस का प्रोसेस है डिकम्पोजिशन ऑफ एनिमल्स। जो जानवर मर जाते हैं, जो बदबू फैलाते हैं, उनको खुले में छोड़ना मतलब बीमारियों को न्योता देना है। हम लोगों का उद्देश्य ये है कि इस तरह का कोई भी जानवर खुले में ना रहे और इसको मिट्टी में दबा दिया जाए ताकि बीमारियां ना फैलें। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लोगों को बताएं, लोगों को जानकारी दें और हमारे संगठन को